سامعین حضرات، سپر کیسٹ انڈسٹریز اور گلشن کمار آپ حضرات کے لیے پیش کرنے جا رہے ہیں قوالی کا ایک اور سپر ہٹ مقابلہ۔ اس کا عنوان ہے پہلا عاشق۔ لیجئے شرافت لکھنوی کے کلاموں سے سجا، آلون براؤن کے میوزک سے سمرا ایک اور مقابلے کا کیسٹ پہلا عاشق ملاحظہ کریں گے، جس کے فنکار ہیں تسلیم عارف اور ٹینا پروین۔ یہ پیشکش ہے سپر کیسٹ انڈسٹریز ٹی سیریز کی، ملاحظہ کیجئے۔ ہاں تو ٹینا جی، یہ شعر آپ کی نظر ہے۔ ارشاد، بلانا چاہتا ہوں پر نہ تم کو بھول پاتا ہوں، جب آتی ہے تمہاری یاد سب کچھ بھول جاتا ہوں۔ ہوئی ہے بات کیا، کیوں دل پریشان میرا رہتا ہے، کہانی درد دل کی آج میں تم کو سناتا ہوں۔ اچھا، آپ درد دل کی کہانی آج سنانے جا رہے ہیں؟ جی، لیکن میرا آپ سے کہنا ہے کہ پرائی آس پہ جینے کا حوصلہ نہ کرو۔ اوفو اوفو، اتنی بڑی؟ اسی لیے کہنا ہے کہ پرائی آس پہ جینے کا حوصلہ نہ کرو، اور ہر ایک چیز کو چھونے کا حوصلہ نہ کرو۔ جام شبنم کبھی شولہ بھی تو بن سکتا ہے، ہر ایک جام کو پینے کا حوصلہ نہ کرو۔ لیکن میرا کہنا ہے کیا، یوں ہی بے سبب نہ پھرا کرو، کوئی شام گھر بھی رہا کرو۔ اچھا، یہ غزل کی سچی کتاب ہے، اسے چپ کے پڑھا کرو۔ اچھا، اور کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا، جو گلے ملو گی تپاک سے، یہ نئے مزاج کا شہر ہے، یہاں فاصلے سے رہا کرو۔ اچھا، لیکن ٹینا جی، جی اب ذرا ادھر دیکھیے میری طرف، میں کیا کہہ رہا ہوں آپ سے۔ اچھا، میرا کہنا ہے ہمارا سر بھی حاضر ہے۔ ایمان سے لاؤ تلوار، لاؤ۔ نہیں نہیں، تلوار کی ضرورت نہیں ہے، ویسے ہی حاضر ہے، اسی لیے کہہ رہے ہیں۔ ہاں، کہنا ہے ہمارا سر بھی حاضر ہے، چاہے جس کی قسم لے لو، سر تسلیم خم ہے، چاہے جس کی بھی قسم لے لو۔ اچھا، بیوی قسم کھاؤ؟ نہیں نہیں، بیوی کی نہیں، میں تو آپ کی قسم کھا سکتا ہوں۔ نہیں، بیوی کی کہہ رہی ہوں، بیوی کی نہیں۔ بیوی کی یا بیوی کی، بات تو ایک ہی ہے، آپ کہیں تو آپ کی قسم کھا لیتا ہوں۔ جی نہیں، اللہ نہ کرے۔ تو رہنے دیجئے نا، پھر سنیے میرا شعر، سنیے۔ ہاں سنائیے۔ کہنا ہے کہ ہمارا سر بھی حاضر ہے، چاہے جس کی قسم لے لو، اور سرے تسلیم بھی خم ہے، چاہے جس کی قسم لے لو۔ ہے ٹینا، یہی حسرت ہے میرے دل کی، ہے ٹینا ذرا سن لو، ہمارا عشق سچا ہے، چاہے جس کی قسم لے لو۔ اچھا، لیکن آپ سے میرا کہنا ہے عارف صاحب۔ کیا کہنا ہے؟ کہ وفاداری کی اپنی بات ہم بدلا نہیں کرتے۔ اچھا ہے، ہاں وفاداری کی اپنی بات ہم بدلا نہیں کرتے، اور بلا سے جائے میری جان ہم بدلا نہیں کرتے، اور ہم اپنے بس میں رکھتے ہیں جی اپنی جوانی کو، کسی کو دیکھ کر ایمان ہم بدلا نہیں کرتے۔ نہیں، کسی کو دیکھ کے تو بدلنا پڑے گا۔ ارے جس کو دیکھ کے بدلنا تھا، بدل چکا، بدل چکا۔ ہاں تو لیکن میری بات سنیے، میں کیا کہنے جا رہا ہوں آپ سے۔ کیا؟ اور سامعین آپ بھی سنیے، بڑی پیاری بات یاد آ گئی ہے اس وقت۔ بالکل سنیے، بالکل۔ ٹینا جی، جی کہنا ہے کیا؟ کہ دلی لے جاؤں گا، تجھ کو گھماؤں گا، شادی رچا کے تجھ سے گھر میں بساؤں گا، تو ہی تو ہے میری جان، میں تیرا پہلا عاشق۔ اچھا، لیکن میں کہہ رہی ہوں آپ سے، یہ نیا ٹائٹل ہے۔ اچھا، اسی لیے میں کہہ رہی ہوں آپ سے۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ، کہیے۔ اے اپنا بنائے گا، شادی رچائے گا، شادی شدہ کو کیسے دلہن بنائے گا، تو ہے بڑا نادان۔
पकड़ ले तू कान को मत पहले आप पकड़ के बताइए मैं क्या पकड़ू नहीं आप पकड़ के बताइए जब आप पकड़ लेंगी तो उसके बाद मैं भी पकड़ लूंगा लेकिन आपने कान पकड़ने की बात की है मगर आपकी जवानी को देखकर मेरे दिल में क्या ख्याल आ रहे हैं और क्या शेर याद आ रहा है सुनिएगा काफिर तेरी जवानी है तुझ पे जवानी पागल हूँ मस्ताना बंबई कहे भी तुझको बंबई घुमाऊंगा भेलपुरी भी गोरी तुझको खिलाऊंगा अब तो का हाल है मेरा मान मैं तेरा पहला आशिक अब तो का हाल है मेरा मान मैं तेरा पहला इसीलिए कह रही हूँ क्या इस दुनिया में नाम अपना कुछ कर जाते तो अच्छा था हमारा तो वैसे ही बहुत नाम है देख रही हूँ इसीलिए कह रही हूँ कि इस दुनिया में नाम अपना कुछ कर जाते तो अच्छा था देख के मेला हसीनों का अरे तुम डर जाते तो अच्छा था अच्छा। अरे नामे वफा पे धब्बा हो तुम आरिफ मेरी बात सुनो ऐसे जीने से बेहतर तुम मर जाते तो अच्छा था
जब तक वक्त नहीं आएगा मरेंगे नहीं, आप चाहे कितनी भी बद्दुआ दीजिए। हाय हाय, इसीलिए कह रही हूँ आपसे। क्या कह रही हूँ? जाने कैसी तेरी अदा, मर्दों से लगता है जुदा, तेरी जो भी हरकत है सबको खबर है। हाँ तुम मानो, ए मर्द हुए हो पैदा, तुम मर्दों का रुतबा जानो, वरना आईना लाऊंगी तुझको दिखाऊंगी, फिर भी ना मानेगा तो ठोकर लगाऊंगी। ए अपनी बढ़ा ले दुकान, ओए मत बन मेरा आशिक, अपनी बढ़ा ले जी। अभी आपने कहा कि अपनी बढ़ा ले दुकान, हाँ। लेकिन ये दुकान बढ़ने वाली नहीं है। अच्छा, जम के रहे। मेरा कहना है, दुकान के बारे में आपने जो बात कही है, हाँ, तो मुझे भी एक बात याद आई है। क्या? कि इधर तो सर पे सवालों का बोझ रखा है। ओए, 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 एक बार और ना, नहीं ना, एक बार और कहिएगा। क्यों कहिए तो? आप अच्छा लग रहा है आपके मुँह से। नहीं, लेकिन मैंने कहा है। क्या? जो मैं कहने जा रहा हूँ जरा नजदीक आकर सुन लीजिए। आइए, थोड़ा नजदीक आइए। अरे आइए। क्या है? ये आपको नहीं मालूम? सर्दी के दिनों में अक्सर ठंड लगती है ना, तो ऐसे ही करती है। जी नहीं, मालूम है। ये अंदर की बात है। नहीं, अंदर की नहीं, बाहर की बात है। मैंने कहा आपसे, सुनिएगा मैडम जी, सुनिए ना। हाँ बिल्कुल, हाँ ऐसा किसी तरह से सुनिएगा। कहना है कि इधर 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 उधर क्या है यार, इधर देखो, वही समझ रहे, उधर कुछ नहीं, इधर देखो। वही वही कहना है कि इधर तो सर पे सवालों का बोझ रखा है। अच्छा, इधर अच्छा तो सर पे सवालों का बोझ रखा है, लेकिन उधर से हुक्म हुआ है जुबान मत खोलो। इधर तो सर पे सवालों का बोझ रखा है, लेकिन उधर से हुक्म हुआ है क्या कि जुबान मत खोलो। लेकिन दीना जी, कोई भी फन हो, अच्छा, नुमाइश बहुत जरूरी है। कोई भी फन हो, नुमाइश बहुत जरूरी है। अगर सजा ना सको तो दुकान मत खोलो। इसीलिए मेरा कहना है आपसे कि मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है, मन चलो तुमको। है, है, तुम्हारी ताकत का? आ जाओ देख लेते हैं। इसीलिए कह रही हूँ कि मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है, मन चलो तुमको। मैं रुस्तम जैसे इंसानों का पंजा मोड़ देती हूँ, और मैं शाहों को नचा देती हूँ अपने एक इशारे पर, और तुम जैसों को कठपुतली बनाकर छोड़ देती हूँ। क्या बात है मेरी फूलन देवी। आए है मलखान सिंह के बाप। आए है। लेकिन कहना है कि कब तक रहेंगी आप नहीं आन बान में, और आ जाइए पलट के पुराने मकान में। अरे जिसको सजा के बैठे कोई जिस्मो जान में, वो माल ही कहाँ है तुम्हारी दुकान में। इसलिए तो मेरा कहना है आपसे, क्या तेरे घमंड को तोड़ूंगा, अपनी तरफ मुख मोड़ूंगा, शादीशुदा तो क्या गम है, अपना बना के छोड़ू। सुन ले बात हमारी, करता हूँ चैलेंज प्यारी, जानू बला से जाए
निश्चित है हम पर भारी। बाज ना आऊंगा प्यार जताऊंगा तुझको ऐ जाने जा, गले लगाऊंगा तू ही है लाले की जान, मैं तेरा पहला आशिक। लाले की जान, इसीलिए कह रही हूँ कि नजर नजर भी आज तक जो ठीक से मिला ना सका, ठीक से नजर भी आज तक जो ठीक से मिला ना सका, वो अपने पहलू में कैसे मुझे बिठाएगा, और जो अपना बोझ भी खुद से उठा नहीं सकता वो मेरा बोझ भला किस तरह उठाएगा। लिफ्ट में भेज देंगे आपको, बोझ उठाने की जरूरत ही नहीं है, नया सिस्टम चल गया। अच्छा जी, कहा है कि ये दिल गया एक नजर मिलाने में, और कैसा जादू है मुस्कुराने में। कैसा जादू है मुस्कुराने में, लेकिन मेरा कहना है कि चलेगी सर को उठाकर हमारी खुददारी। अच्छा, सर को उठाकर हमारी खुददारी, रहे हयात में कांटे चुभो नहीं सकती, और हजार कोशिशें करने के बाद भी सुन ले जो बात अधूरी है पूरी वो हो नहीं सकती। लेकिन दिल के बाजार में दौलत नहीं देखी जाती, और प्यार हो जाए तो सूरत नहीं देखी जाती। अच्छा, एक तबस्सुम पे बिना जान निछावर कर दूं, और ये माल अच्छा हो तो कीमत नहीं देखी जाती। ओ, इसीलिए कह रही हूँ कि तुम माल अच्छा हो तो कीमत नहीं देखी जाती। मैं कह रही हूँ कि तुम भिखारी हो दान क्या दोगे, और वफा का इम्तहान क्या दोगे। अरे तुम तो जीने के लिए रोते हो, तुम मोहब्बत में जान क्या दोगे। इसीलिए कह रही हूँ, तवज्जो दीजिएगा आरिफ साहब। मुझसे कह रही हैं? जी हाँ, इसीलिए तो आप तस्लीम भाई की तरफ मुखातिब थी। मैं दोनों से कह रही हूँ। दोनों से कह रही हैं। अच्छा कहिए। बात हमारी ना करना, ए सूरत पे तू ना मरना, कहती हूँ ये तुझसे सुन, आगे कुछ भी ना कहना। बात हमारी ना करना, सूरत पे तू ना मरना, कहती हूँ ये तुझसे सुन, आगे कुछ भी ना कहना। तू पागल है दीवाना, कितना है तू सयाना, लगती हूँ तुझको प्यारी, तुझे भेजूंगी पागल खाना। अरे सपनों में आऊंगी, तुझको ललचाऊंगी, काम जो ना करना है वो भी कर जाऊंगी, ए काटूंगी तेरी जुबान, ओए मत बन मेरा आशिक, काटूंगी। अभी आप कह रही थी कि काटूंगी तेरी जुबान, लेकिन ये काम आपको अच्छा नहीं लगेगा। क्यों? क्यों, एक बात याद आई, सुनिएगा। बिल्कुल। कहना है कि जज्बे शौक शहादत को क्या कीजिए,
अब तो हमने हथेली पे सर ले लिया। अरे कत्ल होने से आखिर कहाँ तक डरे, अब कातिलों के महले में घर ले लिया। अच्छा तो बच्चे, लेकिन आपकी ये प्यारी प्यारी सूरत देखकर एक बात और याद आई है। क्या? आखिर में मेरा कहना है, आप सुनिए। क्या? सूरत प्यारी प्यारी है, दिल भी तुझ पे भारी है, छोड़ दे जिद्द तू ऐटी ना, जानता हूँ तू हमारी है। सूरत प्यारी प्यारी है, दिल भी तुझ पे भारी है, छोड़ दे जिद्द तू ऐटी ना, जानता हूँ तू हमारी है। तो मैंने तुझे पहचाना, समझना तू अनजाना, मुझको ही नहीं आता, झूठी है तू टीना। प्यार निभाऊंगा, दिल में बसाऊंगा, तुझको कसम से मैं दुल्हन बनाऊंगा, इसमें बढ़ेगी तेरी शान, मैं तेरा पहला आशिक। मैं तेरा पहला आशिक। अच्छा, इसलिए मैं कह रही हूँ। क्या? कि धोखेबाजों का ये जमाना है, बच के रहिएगा, कहीं आपको बिना फंसा ले कोई। ओए होए, हमको फंसाना इतना आसान नहीं, इसलिए कह रहे हैं कि धोखेबाजों का ये जमाना है, इश्क बाजी तो एक बहाना है। अच्छा, हाँ, धोखेबाजों का ये जमाना है, इश्क बाजी तो एक बहाना है, अरे सब लगाए हुए हैं घात अपनी, हुस्न हर हाल में निशाना है। हुस्न हर हाल में निशाना है। हाँ, इसीलिए कह रही हूँ कि कातिल की छुरी हूँ मुझे आरी ना समझना। आरी? हाँ, कातिल की छुरी हूँ मुझे आरी ना समझना, और प्यारी हूँ एक की हजारी ना समझना। क्या बात, इसलिए कह रही हूँ आपसे। जल्दी क्या मान ले बात शराबत की, रस्म अदा कर उल्फत की, अब ना कर मकारी तू, छोड़ ये चाल नजाकत की। मान ले बात शराबत की, रस्म अदा कर उल्फत की, अब ना कर मकारी तू, छोड़ ये चाल नजाकत की। ए, छोड़ दे ये शैतानी, अब ना कर मनमानी, रब से कर ले तौबा, खत्म है तेरी जवानी। तो बिजली गिराऊंगी, तुझको जलाऊंगी, नाम है टीना मेरा, छक्के छुड़ाऊंगी, भेजूंगी तुझे शमशान, ओए मत बन मेरा आशिक। मेरी जान, मैं तेरा पहला आशिक है।
तुझी तो है मेरी जान, मैं तेरा पहला आशिक।